ताज्या घडामोडींसाठी न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा उल्हासनगरमधील व्यापारी मयूर राघानी यांची अकरा लाख पंचेचाळीस हजार आठशे रुपयांची फसवणूक झाली आहे इलेक्ट्रॉनिक साहित्य खरेदी करून दुकानदार फरार झालाय डीलरशिपच्या माध्यमातून बदलापूरच्या दुकानदारांनी ही इलेक्ट्रॉनिक खरेदी केली होती व्यापारी मयूर राघानी यांचं कॅम्प नंबर तीनच्या रेल्वे स्टेशनजवळ इलेक्ट्रॉनिक होलसेल दुकान आहे मयूर हे जी एम मॉड्युलर कंपनीचं माल खरेदी करून रिटेल दुकानदारांना विकत असतो सेल्स एक्झिक्युटिव्ह दीपक जाधव यांच्या माध्यमातून बदलापूरमधील दुकानदार सुनील मनसुख गोयल याने मयूर यांच्याकडून अकरा लाख पंचेचाळीस हजार आठशे सत्याऐंशी रुपयांची इलेक्ट्रॉनिक सॉकेट बटन रेग्युलेटर स्विच फॅन असं साहित्य खरेदी केले होते दरम्यान मयूर याने सेल्स एक्झिक्युटिव्हचा परिचयाचा आणि चेक दिल्याने माल दिला होता परंतु दुकानदार सुनील गोयल याने बदलापूरमधील इलेक्ट्रॉनिक दुकान बंद करून संपूर्ण साहित्य विक्री करून पळून गेलाय दुकानदाराने दिलेले चेक ही बाउंस झालेत एवढंच नाही तर सुनील गोयल यांनी मुंबई ठाणे उल्हासनगर शहरातील व्यापाऱ्यांना सुना लावलाय त्यांच्याकडूनही ब्याण्णव लाख पंचावन्न हजार रुपयांचे साहित्य खरेदी करून फरार झालाय आता या प्रकरणी उल्लासनगर या मध्यवर्ती पोलिसाने सुनील गोयल गुना दाखिल अधिक तपास कर हमारे साथ मार्च में एक फ्रॉड हुआ था और उसकी एफ आई आर एक पंद्रह अप्रैल को एफ आई आर हुई और एफ आई आर करने में हमको दीपक जी ने काफी सहयोग किया उनके थ्रू हमारी एफ आई आर हुई जिसको आज आठ महीना हो गया और वो आठ महीने में हमको दीपक जी ने काफ़ी सहयोग किया और वो आज आरोपी आ, कल पुलिस ने उनको अरेस्ट किया आरोपी को सुनील मनसुख गोयल जो शिव इंटरप्राइज के नाम से पहचाना जाता है भदलापुर में मेरा जो मटेरियल लेके फ्रॉड करके गया था चले और हमारे भाइयों व्यापारी भाइयों का भी काफ़ी टोटल बयानवे लाख का माल लेके वो फरार हो गया था मार्च में आज उसको कोर्ट में पेश किया गया है और मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ दीपक जी का जो पूरा आठ महीना फॉलो अप करके उनको हमारे पुलिस ऑफिसर का भी धन्यवाद करना चाहता हूँ जो सीनियर ऑफिसर है अपने सीनियर बाघमने साहब और अपने आयो साहब है सावंत सर उनने काफ़ी सहयोग किया उसको पकड़ने में और आज वो जेल में है बस की कुछ रिकॉर्ड आपको दीजिए वापस कुछ बुलाया पुलिस पुलिस ने हमको आश्वासन दिया है कि हम जल्द से जल्द आपकी सपोर्ट करके आपको रिक्वारी करके देंगे भाई शहर के लोगों से किस तरह से अपील करेंगे ऐसे लोगों से बचाव करें अपना ऐसे लोगों की शिकार ना बने मैं शहर के लोगों को एक यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ हमारे व्यापारी भाइयों को कोई भी ऐसे तरीके की ढील नहीं करे जिसको वो पहचानते नहीं है नहीं कोई उसे उतनी क्रेडिट देवे सब सोच समझ के, के क्योंकि ये चीज़ें हैं ना ऐसे फ्रॉड बहुत घूम रहे हैं मयूर मेरे परिवार का मेंबर है उनसे जब फ्रॉड हुआ था उन्होंने मुझे बताया था मैंने दीपक सलानी सर से यू अध्यक्ष दीपक सलानी सर से मैंने बात की थी उन्होंने बोला इससे हम इससे में एफ कराते हैं और जल्द से जल्द आरोपी को पकड़ेंगे लेकिन आठ महीना हो गया दीपक सर ने आठ महीना बहुत टाइम दिया जब भी हम उनको कॉल करते थे मॉर्निंग में तभी भी हमारे साथ पुलिस चौकी चलते थे शाम को भी कॉल करते थे हमारे साथ एनी टाइम हमारे साथ रुके रहते थे मैं तय दिल से दीपक सदना सर का शुक्र गुजार मैं क्या कहोगे ये जो मामला है इस तरह के फ्रॉड बहुत जगह पे हो रहे हैं बदलापुर में जो आरोपी जो कल पकड़ा गया उसने दुकान खोला बाड़े पर और बहुत से व्यापारियों से माल लिया लगभग बयानौ लाख रुपए का उसने फ्रॉड करके वो दुकान बंद करके भाग गया और सबको चेक दे गया चेक जो है वो बाउंस हो गए एक व्यापारी पेमेंट नहीं दे पाता है चेक बाउंस होता है अलग बात है ये दुकान भाग बंद करके भाग गया और इसकी एफ़ अप्रैल पंद्रह तारीख को आ, हमने सेंट्रल पुलिस चौकी में जो इसमें मयूर जी हैं उन्होंने एफ़ की टोटल बयानवे वाला का फ्रॉड था उल्लास नगर से मैं ये सिर्फ एफ़ हुई बाकी कहीं पर भी एफ की दर्ज नहीं हुई इसके ऊपर एफ जो दर्ज हो गई उसके बाद ये आरोपी को, कोर्ट का सहारा ले रहा था हर जगह पर सेशन कोर्ट चोपड़ा कोर्ट उसके बाद वो मुंबई हाई कोर्ट तक गया बेल के लिए एंट्रीम बेल के लिए वो मुंबई हाई कोर्ट तक भागा और मैं मयूर जी को बोलूँगा कि उन्होंने बहुत अच्छा फाइट किया मुंबई हाई कोर्ट तक उन्होंने इस केस में उन्होंने लड़ा और अभी 10-12 दिन पहले मुंबई हाईकोर्ट ने उसकी जो जमानत की याचिका थी वो खारिज कर दी और मैं इस मामले में खास करके जो आ, सीनियर है सेंट्रल पुलिस चौकी के मैं उनसे जाके मुलाकात की मयूर जी के साथ में जाकर उन्होंने मुझे आश्वासन दिया था कि मुंबई हाईकोर्ट में जैसे ही वो रद्द हो जाएगी जमानत हम इसको पकड़ा पक्का अरेस्ट करेंगे और कल उसको अरेस्ट किया गया है और जो आयो हैं सावन साहब मैं उनका भी धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने बहुत इस मामले में मेहनत की जैसे उनके हाथ में केस आया उन्होंने इस पर बहुत अच्छी मेहनत की है ये एक अलग तरह का मामला है व्यापारी भाइयों से मैं बताना चाहूँगा कि सेल्समैन ने लाकर मयूर जी को ऑर्डर दिया उन्होंने वो माल बेचा उसको माल बेचने के बाद उसको चेक आया और वो इतना बड़े अमाउंट का चेक जो है बाउंस हो गया तो जिसके साथ भी आप पहली बार व्यवहार कर रहे हो तो उसका आप पहले बैकग्राउंड निकालिए इतना बड़ा अमाउंट जैसे मयूर जी ने ग्यारह लाख रुपए का माल दे दिया एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म से साढ़े तीन लाख रुपए का माल दे दिया तो आप नहीं देना चाहिए पहले आप व्यवहार चेक कीजिए मैं सभी व्यापारी भाइयों को बोलना चाहूंगा भले जीएसटी आ गया है बाकी पक्का बिल है सब कुछ होने के बाद भी आज आठ महीने तो हमको आरोपी को अरेस्ट कराने में लग गए इससे कहते हैं कि सावधानी बरतना ज्यादा सही रहेगा तो व्यापारी भाई जो व्यवहार करते हैं आप जिससे रेगुलर व्यवहार करते हो आपको रेगुलर पेमेंट आता है कोई तकलीफ नहीं है अगर किसी नई आप पार्टी से व्यवहार करने जा रहे हो तो चार व्यापारियों से उसके बारे में आप जानकारी प्राप्त करें जैसे हमारे गजाना मार्केट क्षेत्र के व्यापारी अगर किसी साड़ी वाले के पास कोई रेडीमेड का व्यापारी आता है तो रेफरेंस देता है तो उसके लिए पूछते हैं उसके माल बात बेचते हैं आप पांच नंबर में देते हो जींस मार्केट के कितने व्यापारियों का पैसा डूब गया है उल्लासनगर के बाहर के व्यापारी जो है उल्लासनगर के कुछ व्यापारी माल लेकर पैसे ही नहीं दे रहे पक्का जीएसटी का बिल होने के बाद भी और सरकार को भी इस मामले में जरूर देखने की जरूरत है कि जो लोग तो इस तरह का फ्रॉड करते हैं जो फोर ट्वेंटी बाकी धारा है जो भी उसके ऊपर लगी हुई है ये जो माल लेकर दुकान बंद करके भाग गया तो इसके ऊपर कानून भी सख्त होना चाहिए तो अभी अपने सीनियर से कुछ कुछ बात रिकवरी के बारे में कुछ। जब भी मुंबई हाईकोर्ट में मयूर जी का मैटर चल रहा था तभी उन्होंने खुद बोला था जो आरोपी था उनके वकील ने कि हम लोग रिकॉर्डी देंगे लेकिन रिकॉर्डी कैसे बोला हम दस हजार में ना देंगे अभी साढ़े ग्यारह लाख रुपया हम अ दस हजार रुपया रिकॉर्डी कौन दे रहा है मुंबई हाईकोर्ट में क्यों मायना किया क्योंकि वो आरोपी है क्योंकि उसने ये फ्रॉड किया है तभी तो वो रिकॉर्डी देने के लिए तैयार हुआ मुंबई ये क्या है हमारा जो न्याय पूरी प्रक्रिया है उसका फायदा लेकर वो आठ महीने तक फायदा ले रहा था लेकिन हमारी जो पुलिस है उन्होंने बहुत अच्छा काम किया और मुंबई हाईकोर्ट में जो है हमारे वकील जो हैं उन्होंने भी अच्छा काम किया उसकी जमानत रांची का रद्द हो गई और आज दस दिन के अंदर उसको अरेस्ट भी किया गया पंधराच्या दोन हजार तेवीस एप्रिल दोन हजार तेवीसमध्ये फिर्यादी मयूर पुरणलाल राघानी यांचं इलेक्ट्रिकल गुड्सचं शॉप आहे इलेक्ट्रिकल वस्तूंचं तर या व्यापाऱ्याला उल्हासनगर तीनमधील या व्यापाऱ्याला तिसम नामे सुनील मनसुख मुघल हा यापूर्वी बदलापूर व बदला बदलापूर अंबरनाथ आणि उल्हासनगर या जवळपासच्या परिसरामध्ये पूर्वी इलेक्ट्रिकल गुड्सचं मार्केटिंगचा व्यवसाय करायचा आणि बरेच दुकानदाराच्या संपर्कात होता व त्यांच्यासाठी संबंधीचं मार्केटिंग करा इलेक्ट्रॉनिक गुडचं मार्केटिंग करायचा आरोपीने मार्केटिंग करता स्वतःचं शिव इंटरप्राइजेस नावाने स्वतःचं एक फर्म प्रोप्रेटरशिप फर्म ओपन करून बदलापूर ईस्टमध्ये एक दुकान स्थापित केलं व त्यानंतर स्वतःच सो तो मालाची देवाणघेवाण करून ट्रेडिंग करायला सुरुवात केली एप्रिल दोन हजार तेवीसमध्ये नमूद उल्हासनगर तीन मध्यवर्ती पुलटाणे येथील दाखल गुन्हा नंबर दोनशे ब्रेचाळीस दोन हजार तेवीस या गुन्ह्यातील फिर्यादी मयूर गाघानी या फिर्यादीच्या दुका दुकानातून गुन्ह्यातील आरोपी सुनील गोयल यांनी साधारणतः अकरा लाख पंचेचाळीस हजारापेक्षा जास्त किमतीच्या रकमेचा सा इलेक्ट्रॉनिक साहित्य विकत घेतलं आणि त्या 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 त्याच्या अगेन्स्टमध्ये त्यांनी पे पेमेंट दिलं बा चेक देण्यात आले चेक दिले होते परंतु सदरचे चेक्स काही दिवसानंतर हे बाउंज झाले नमूद गुन्ह्यातील फिर्यादी यांनी चे मालाच्या अगेन्स्ट प्राप्त झालेले चेक्स बाहुण झाल्यानंतर गुन्ह्यातील आरोपी अंतर अंतर सुनील गोयल यांच्याकडे काही कालावधी पाठपुरावा केला असता आज देतो उद्या देतो हे विविध बहाणे व कारणे सांगून आरोपी त्यांनी फिर्यादीला कोणत्याही प्रकारचे मालासंबंधीचे पैसे दिले नाहीत व कालांतरानंतर गुन्ह्यातील आरोपी सुनील गोयल यांनी स्थापित केलेल्या शिव इंटरप्राईजचे बदलापूर येथील त्याचे स्वतःचे दुकान बंद करून फरार झाला होता त्यानंतर फिर्यादी मयूर ग्राघानी हे मध्यवर्ती पोलिस ठाणे येथे गुन्हा दाखल करण्यासाठी आला असता त्यांच्या तक्रारीवरून मध्यवर्ती पोलीस ठाणे गुरु क्रमांक दो दोनशे त्रेचाळीस दोन हजार तेवीस कलम चारशे सात चारशे वीस भादवी अनुभव गुन्हा दाखल करण्यात आला आहे सदर गुन्ह्यानंतर गुन्ह्यातील मुख्य आरोपी सुनील गोयल हा फरार झाल्यानंतर आरोपी तिसम हा अँटीसिपेटरी बेल मिळणे कामी सत्र न्यायालय ठाणे सत्र न्यायालय कल्याण व त्यानंतर हायकोर्ट मुंबई हायकोर्ट येथे अप अटकपूर्व जामीन मिळणे कामी अप्रोच झाला होता परंतु मध्यवर्ती पोलीस स्टेशनकडून त्याच्या जामीन अर्जासाठी मोठ्या प्रमाणात आक्षेप घेऊन त्याचे जामिनाचे अंटी अटकपूर्व जामिनाचे अर्ज रद्द करण्यात आले अटक अटकपूर्व जामिनाचे अर्ज मुंबई हायकोर्ट आणि मध्यवर्ती पोलीस स्टेशननी केलेल्या चांगल्या तपासाच्या आधारावर ते रद्द रद्द केले होते त्यानंतर आरोपिताला पोलिसांनी मध्यवर्ती पोलिसांनी गोपनीयरित्या माहिती प्राप्त करून ताब्यात घेऊन नमूद गुन्ह्यामध्ये दिनांक वीस बारा दोन हजार तेवीसमध्ये नमूद गुन्ह्यात अटक करण्यात आली आहे त्यानंतर न्यायालयात सादर केले असता सदर आरोपी त्याला आरोपीनामे सुनील मनसुख गोयल या दिनांक सव्वीस बारा दोन हजार तेवीसपर्यंत पोलीस कस्टडी देण्यात आलेली आहे आरोपी सध्या पोलीस कस्टडीमध्ये आरोपीकडे तपास चालू आहे नमूद एक नमूद गुन्ह्यातील आरोपी तिसम याचे याने अशाच अशा ग सदर गुन्ह्याच्या तपासादरम्यान आम्हाला अशी माहिती प्राप्त झालेली आहे की या गुन्ह्याच्या व्यतिरिक्त या आरोपीने अंबरनाथ कल्याण व उल्हासनगर परिसरातील इतर दहा ते बारा लोकांना अशाच प्रकारे मालिक माल विकत भी, माल घेऊन त्याच्या अगेन्स्टमध्ये कोणत्या प्रकारचे पेमेंट देता फरार झालेला आहे अशी आम्हाला माहिती प्राप्त झालेली आहे परंतु मध्यवर्ती पोलिटेशन हद्दीमधील एकाच व्यापाराला फसवल्यामुळं एक गुन्हा आपल्याकडे दाखल आहे व अन्य तक्रारी विविध पोलिटेशनला प्राप्त आहेत या आमच्या आमच्याकडे तपास चालू आहे आकाश सहाने स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन वर क्लिक करा